नमस्कार, मैं हूं निराली और आज हम बात करेंगे भारतीय कफ सिरप कैसे बना मौत का कारण। उज्बेकिस्तान के स्वास्थ्य मंत्रालय ने एक भारतीय फर्म मेरियन बायोटेक पर गंभीर आरोप लगाया है। दरअसल भारतीय फर्म मेरियन बायोटेक द्वारा बनाई गई खांसी की दवाई डॉक्स-1 मैक्स से 18 बच्चों की मौत हो गई। उज्बेकिस्तान के स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार बच्चों को सांस की गंभीर बीमारी थी। मृत बच्चों ने डॉक्स-1 मैक्स कफ सिरप का अत्यधिक मात्रा में सेवन किया था। आपको बता दें कि वास्तव में डॉक्स-1 मैक्स सिरप और टेबलेट ठंड से बचने की दवा है। चूंकि इस दवाई का मुख्य घटक पैरासीटामोल है, इसीलिए कुछ दवा विक्रेता और माता पिता ने डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बिना ही ठंड से बच्चों को बचाने के उपाय के तौर पर इस दवा का इस्तेमाल किया था। उज्बेकिस्तान के स्वास्थ्य मंत्रालय की प्रारंभिक पड़ताल में यह पाया गया कि डॉक्स-1 मैक्स सिरप इथाइलिन ग्लाइकोल है। यह एक ऐसा पदार्थ है जो कफ सिरप में मौजूद नहीं होना चाहिए। ये पदार्थ विषैला होता है और 95% सांद्र विलयन का लगभग 1 से 2 मिलीग्राम रोगी के स्वास्थ्य में गंभीर परिवर्तन भी ला सकता है। यह भी सामने आया कि मृत बच्चों ने 2 से 7 दिनों के लिए घर पर दिन में 3 से 4 बार 2.5 से 5 मिलीलीटर दवा ली, जो कि बच्चों के लिए दवा की मानक खुराक से काफी अधिक है। फिलहाल डॉक्स-1 मैक्स दवा के टैबलेट और सिरप को उज्बेकिस्तान में सभी जगह प्रतिबंध कर दिया गया है। आपको बता दें कि साल 2022 में गाम्बिया में भी एक भारतीय फर्म के कफ सिरप से 66 बच्चों की मौत हो गई थी। इस कंपनी के कफ सिरप में डायलिथिन ग्लाइकोल और एलिथिन ग्लाइकोल के अस्वीकार्य स्तर पाए गए थे। भारत सरकार ने इस मामले की जांच के लिए एक कमेटी का गठन भी किया है। इसके साथ ही कुछ दिनों पहले ही नेपाल ने भी WHO के मानक का पालन नहीं करने वाली 16 भारतीय दवा कंपनियों पर भी बैन लगा दिया है। तो दोस्तों, कफ सिरप कैसा भी हो, बिना डॉक्टर की राह और उचित मात्रा में ही बच्चों को देना चाहिए। दोस्तों, आपको हमारी जानकारी कैसी लगी कमेंट कर जरूर बताएगा। साथ में वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।